भाई ये वीडियो को लास्ट तक देखना। ये हैवी ड्राइवर, ट्रैक्टर ड्राइवर भाई बहुत स्पीड से लेके आ रहा है ट्रैक्टर को। भाई चढ़ा पाएगा क्या, देखते हैं। भाई इसको कहते हैं हैवी ड्राइवर। मुझे लगता है धीरे धीरे चढ़ा ही लेगा। भाई टायर राउंड करने लगा, भाई चढ़ाने लगा। और भाई चढ़ा लिया।